श्री कृष्ण कहते हैं, खुशियों का कोई रास्ता नहीं, खुश रहना ही एक रास्ता है। किसी भी चीज का पछतावा ना करें। अगर वह अच्छा है तो बेहतरीन है, और अगर वह बुरा है तो अनुभव है। हर रिश्ता एक पंछी की तरह होता है। अगर आप उसे कसकर पकड़ लेते हैं तो वह मर जाता है। अगर आप उसे ढीला पकड़ते हैं तो वह उड़ जाता है। लेकिन अगर आप उसे प्यार से पकड़ते हैं तो वह हमेशा आपके साथ रहता है। किसी की कमी बताने से बेहतर है अपनी खूबियों को निखारो, क्योंकि अच्छाई दिखेगी तो लोग खुद ही आकर्षित होंगे। जब जिंदगी का कोई दरवाजा बंद हो जाए तो समझो कहीं कोई बेहतर रास्ता खुलने वाला है। सफलता का मापदंड पैसे से नहीं, बल्कि दिल की संतुष्टि से होता है।